Hello students, I hope you all are safe and fine at your home and doing the work as given by the teachers. So students, what we have done till now we have done chapter number 1, 2, 3 and 4 and question answers in book work of chapter number 1, 2, 3 and 4 we have done. So if you are having any confusion related to these four chapters, you can ask me. I will solve your queries, whatever you are facing any problem in these four chapters. So chapter 4 question answers I have sent you yesterday, that I hope you all have written in your notebooks. If still not written, please write it in your notebooks. And today we will be starting with chapter number 5, that is your natural resources. So today we will be starting this chapter, natural resources, your chapter number 5. So before starting the chapter natural resources, I just want to ask you something. आपको पता है, do you know कि natural resources होते क्या हैं? Yes, natural resources हमारे environment में हमें अपनी nature से जो भी कुछ मिलता है, the resources which we are getting from our nature, हमारे आसपास है जो भी हमारी नेचर में है, वो सब रिसोर्सेज जो हमें नेचर प्रोवाइड कर रही है, वो सब क्या है? नेचुरल रिसोर्सेज. लाइक जैसे कि आपका पानी है, वो हमें नेचर से मिलता है, सो दैट इज़ योर नेचुरल रिसोर्स. आपकी हवा है जो हमें नेचर से मिलती है, सो दैट इज़ योर नेचुरल रिसोर्स. आपकी सॉइल है, सो दैट इज़ अगेन द थिंग विच वी आर गेटिंग बाय द नेचर, तो वो क्या है? नेचुरल रिसोर्स है. आपकी सनलाइट है, सन से आ रही है, तो सन इज अगेन अ नेचुरल रिसोर्स, क्योंकि दैट इज गिवन टू अस बाय द नेचर. और अगर अब हम दूसरी तरफ कुछ मैन मेड थिंग की बात करें, मैन मेड रिसोर्सेज, आपके घर में यू कैन सी एवरीवेयर मैन मेड रिसोर्सेज, जैसे कि आपकी चेयर है, टेबल है, रेफ्रिजरेटर की बात करें, माइक्रोवेव की बात करें, आपके घर में जितना भी जो भी सामान लग्जरियस सामान आप देखते हो, सो वो सब सामान क्या है? दैट इज मेड बाय द ह्यूमन बीइंग. द एवरीथिंग अराउंड यू विच यू कैन सी, जिसको आप यूज कर रहे हो अराउंड यू, दैट इज मेड बाय द ह्यूमन बीइंग दैट यू आर यूजिंग फॉर योर कंफर्टेबिलिटी. एंड नेचुरल रिसोर्सेज ऑन द अदर हैंड, ऐसे रिसोर्सेज जिनको आप यूज़ कर रहे हो, दैट इज़ गिवन टू यू बाय द नेचर. लाइक आपको अभी मैंने बताया, एयर, वाटर, सॉयल, सनलाइट, तो ये सब चीज़ें क्या हैं? दीज आर द नेचुरल रिसोर्सेज. सो नेचुरल रिसोर्सेज हमारे कौन कौन से हैं? नेचुरल रिसोर्सेज आर एयर, वाटर, सनलाइट and soil. And other hand, I was talking about man-made resources. So man-made resources कौन से हैं? They are table, chair, microwave, the things which are made by the human being and you are utilizing it. So ये सब क्या हैं? ये सब आपके man-made resources हैं. So अब हम natural resources को दो categories में divide करते हैं. We are dividing natural resources into two categories. That two categories are renewable resources and non-renewable resources. So I'm erasing it. Don't need to write this in your notebook. This is just for discussion. So again we are categorizing your natural resources into two parts. First one is renewable and second one is your non-renewable.
these are the two parts of your natural resources. So if I'm talking about renewable resources, तो स्टूडेंट्स रीन्यूएबल रिसोर्सेज वो होते हैं जिनको हम बार बार यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपकी हवा है, आप हवा को बार बार यूज़ कर सकते हो, एंड आपका पानी है, और आई कैन से कि सनलाइट है, व्हेन एवर सन इज़ देयर यू गेट द सनलाइट. सो दीज आर द रिसोर्सेज विच यू कैन गेट अगेन एंड अगेन. इट विल बी प्रोवाइडेड टू यू again and again. these are not going to finish, ye kabhi finish nahi hone wale hain. So these are the resources, renewable resources. These are the resources which are never going to finish. Aap inko use again and again, you can use it. On the other hand, if we talk about non renewable resources wo hote hain aise resources. And on the other hand, non-renewable resources, natural resources हैं, आपको nature से मिलने वाले वो resources हैं जो अगर एक बार ख़त्म हो जाते हैं तो उनको बनने में it take long time. मतलब renewable resources ऐसे resources हैं जो आपको अगर आप use करते हो तो usually you can again use it. Like जैसे कि I can say कि पानी है, अगर आपने पानी को use किया तो वो finish हो गया and you can get it very easily. हवा है, हवा you are getting it very easily. And sunlight है, every day you are getting sunlight. So these are the resources which you are getting from the nature. आपको मिलते तो nature से ही है, लेकिन ये रिसोर्सेज कभी ख़त्म होने वाले नहीं हैं, और इट विल नॉट टेक सो मच टाइम टू रीगेन इट. इनको दोबारा से पाने के लिए, इनको दोबारा से चाहने के लिए, मतलब लाने के लिए, इट टेक नॉट सो मच टाइम. ऑन द अदर हैंड, अगर रीन्यूएबल और नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज की बात करें तो दीज आर अगेन हैं, तो ये भी नेचुरल रिसोर्सेज, बट If it get finish, अगर ये एक बार finish हो जाते हैं तो it takes so much time to replace it back. अगर for example, I can give you example, अगर oil है, oil finish हो जाता है on the earth, तो it takes so much of time to get it back. आपका coal है, petroleum है, ये सब again they are ये नेचुरल रिसोर्सेज हैं, तो ये नेचुरल ही कोल पेट्रोलियम, लेकिन इफ़ दीज रिसोर्सेज फिनिश एट वंस, इट टेक्स सो मच ऑफ टाइम, थाउजेंड्स ऑफ ईयर, मिलियंस ऑफ ईयर इट टुक टू रिप्लेस इट विद द अनदर वन. सो दिस इज़ द डिफरेंस बिटवीन योर नेचुरल रीन्यूएबल एंड नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज. रीन्यूएबल रिसोर्सेज आर द रिसोर्सेज which you can get it back very easily, and non-renewable resources are the resources which once finish up, it takes so much of time to get it back. So these are the non-renewable resources. So this is your difference between renewable and non-renewable resources. Today what we have done till now, we have done natural resources क्या होते हैं. अभी तक हमने किया नेचुरल रिसोर्सेज क्या होते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज जो हमें नेचर से मिलते हैं, फाइन. एंड नेचुरल रिसोर्सेज आर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, दे आर कैटेगराइज्ड इनटू टू पार्ट्स, दे आर रीन्यूएबल एंड नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज. तो रीन्यूएबल विच वी कैन यूज अगेन एंड अगेन, एंड नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज आर विच take so much of time if it get finished to get it back. So these are your non-renewable resources. Now हम बात करेंगे uses of natural resources, कि हमारे natural resources को हम use कहाँ कहाँ करते हैं. But before that, let me just erase it.
Students, we will read that chapter tomorrow, means next week we will read that chapter. First of all, I'll just explain you till the uses of natural resources, and the rest of the chapter I will, means first of all we will read the chapter till where we will done today, and after that next part of the chapter I'll explain you next week. So students, I am talking about uses of your natural resources. Uses of natural resources. So students, uses of natural resources क्या है? आपको पता है कि हम natural resource, whether it is renewable or whether it is non-renewable, हम अपनी लाइफ में पूरे दिन में हम इन्हीं सोर्सेज के ऊपर डिपेंड हैं. फ्रॉम द बिगनिंग, इफ आई शो यू फ्रॉम द बिगनिंग ऑफ द डे, अगर हम शुरू से एक दिन से शुरू की बात करें और एक डे का एंड होने तक की बात करें, तो हम नेचुरल रिसोर्सेज, वेदर इट इज़ रीन्यूएबल और वेदर इट इज़ नॉन रीन्यूएबल, हम पूरा दिन कहीं ना कहीं उनको यूज़ करते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, अभी गर्मी चल रही है, अगर आप लाइक इफ आई टॉक अबाउट योर एसी, आपको एसी चाहिए. एसी कहाँ से चलता है? इट रन्स थ्रू इलेक्ट्रिसिटी. इलेक्ट्रिसिटी किससे बनती है? वाटर से. तो वाटर इज अगेन अ नेचुरल रिसोर्स. आपके घर में जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस हैं, जैसे कि फ्रिज है, एसी की बात अभी हमने करी, और वॉशिंग मशीन की बात अगर हम करें, और भी बहुत सारे हैं, माइक्रोवेव की बात अगर हम करें, वैक्यूम क्लीनर की बात अगर हम करें, तो ये सब जो हमारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस हैं, ये किससे चलते हैं? इलेक्ट्रिसिटी से चलते हैं. एंड अगेन द सेम थिंग, इलेक्ट्रिसिटी किससे बनती है? वाटर से. सो द फर्स्ट थिंग, हम अपने घर में जो सारे के सारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस यूज़ कर रहे हैं, ये हमें किससे वर्किंग में आ रहे हैं? इनडायरेक्टली दे आर गेटिंग इनटू वर्क थ्रू नेचुरल रिसोर्स. सेकंड पॉइंट की अगर हम बात करें, आप अपने घर में जो खाना खाते हो, प्लांट्स, जितना भी आपके घर में फूड आता है, वेदर यू कैन से कि इट इज़ पल्सेस, आपकी दालें, इफ आई टॉक अबाउट योर फ्रूट्स, आपके फ्रूट्स की बात करें, अगर आपके दूध की बात करें, तो ये सब हमें कहाँ से मिल रहा है? अगेन वी आर गेटिंग इट फ्रॉम द नेचुरल रिसोर्सेज. हमें ये सब कहाँ से मिल रहा है? नेचुरल रिसोर्सेज से. हमें फ्रूट्स किससे मिलते हैं? प्लांट से मिलते हैं. हमें दूध किससे मिलता है? एनिमल से मिलता है. सो अगेन, हमें ये सब चीज़ें कहाँ से मिल रही हैं? वी आर गेटिंग इट फ्रॉम द नेचुरल रिसोर्सेज. सो हम अपनी डे टू डे लाइफ में ट्रैवल करते हैं. ट्रैवल मतलब आप स्कूल से घर जाते हो, घर से स्कूल जाते हो, ट्यूशन जाते हो, मार्केट जाते हो. सो मैनी थिंग्स, सो मैनी प्लेसेस यू यूज टू मूव इन अ डे. सो ये सब आपके जो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट हैं, आई मीन जितने भी आपके व्हीकल्स हैं, ये किससे चलते हैं? They are running through petrol. So petrol, it is again a natural resource, non-renewable natural resource, but है तो natural resource ही. Whether it is renewable or non-renewable, हम अपने पूरे दिन में इन्हीं resources के ऊपर हमारा पूरा का पूरा दिन चलता है. हम अपने पूरे दिन में इन्हीं resources के through move करते हैं. So अगर मैं uses of natural resource की बात कर रही हूँ, तो there are ample of resources, ample of resources. हम पानी पीते हैं, we are using natural resource. Drinking के लिए water है, natural resource. हमें हवा चाहिए, again we are using fan, AC, whether it is your cooler. So again we are using our natural resource, because electricity is made थ्रू वाटर. सो खाना खाते हैं, कहाँ से मिलता है? इट इज़ गेटिंग फ्रॉम नेचुरल रिसोर्स. हमने कहीं आना है, किसी के घर जाना है, अगेन वी आर यूजिंग द व्हीकल्स. कहाँ से मिल रहे हैं?
नेचुरल रिसोर्सेस उसमें यूज़ हो रहे हैं. सो स्टूडेंट्स, यूजेज ऑफ नेचुरल रिसोर्सेस बताना इज़ नॉट सो डिफिकल्ट. इट इज़ यू योर सेल्फ कैन कैलकुलेट दैट वेयर यू आर यूजिंग नेचुरल रिसोर्स. सो स्टूडेंट्स, दिस इज़ द थिंग विच वी हैव डन टूडे. हमने आज क्या क्या पढ़ा? फर्स्ट ऑफ ऑल हमने पढ़ा कि हमारे रिसोर्स नेचुरल रिसोर्सेज क्या होते हैं. नेचुरल रिसोर्सेज जो हमें नेचर से मिलते हैं, मीन्स एवरी थिंग अराउंड अस, हमारे जितना भी आस पास हमारा एरिया है, हमारा इन्वायरमेंट है. सो जितने भी उसमें रिसोर्सेज अवेलेबल हैं वो हमें कहाँ से मिल रहे हैं? हमें नेचर से मिल रहे हैं. सो इफ़ आई एम टॉकिंग अबाउट, आपका फर्नीचर भी है घर में, मैन मेड है, तो ये भी किससे आ रहा है? इट इज़ अगेन गेटिंग फ्रॉम द नेचुरल रिसोर्सेज. आपका फर्नीचर किससे बनता है? ट्री से बनता है. ट्रीज की जो वुड कट होती है उससे बनता है. सो वेदर इट इज़ मैन मेड थिंग, बट उसको प्रोसेस करने के बाद, नेचुरल रिसोर्स को प्रोसेस करने के बाद, उसके ऊपर मैन ने अपना कुछ काम किया, कुछ उसके ऊपर अपना यू कैन सी कारीगरी दिखाई इन सिंपल लैंग्वेज वी से, तो वो क्या बन गया? दैट इज़ मैन मेड थिंग. सो हम पूरे दिन में अपने घर में, पूरी दुनिया में हम इवन की नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर ही डिपेंड करते हैं. सो दिस इज़ नेचुरल रिसोर्सेज. उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया टू टाइप्स ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, रीन्यूएबल एंड नॉन रीन्यूएबल. एंड आफ्टर दैट वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द यूजेज ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज. सो दिस इज स्टूडेंट्स वी हैव डन टूडे. दिस इज योर चैप्टर नंबर 5, पेज नंबर 27-28. इफ यू वॉन्ट टू रीड द चैप्टर, डेफिनेटली आई विल रीड द चैप्टर इन नेक्स्ट वीक. बट बिफोर दैट, इफ यू वॉन्ट टू रीड द चैप्टर योर सेल्फ, it is good for you to read. So if you want to read, you can read this chapter on page number 27 and 28, and obviously we will read the chapter on Monday. So till the time, bye students, and take care of yourself, and listen to your parents. Bye students.